गण गणपतये नमः। Hello divine seekers, welcome to Om Shiv Vani, your one touch spiritual channel and GPS in your soul journey towards enlightenment। आज हम शिव क्रियास वीडियो की सीरीज में अपनी सबसे पहली वीडियो प्रेजेंट कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आपने हमारी शिव क्रिया की इंट्रोडक्टरी वीडियो देख ली होगी, जिसमें हमने बताया है कि शिव क्रियास क्या होती है, इन्हें क्यों करते हैं, इनके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। अगर नहीं देखी है तो ज़रूर देख लें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। चलिए नटशेल में हम आपको अभी बता देते हैं कि शिव क्रियास ना सिर्फ हमारे बॉडी पार्ट्स पर, ऑर्गन्स पर काम करती है, बल्कि हमारे बॉडी के सेल्यूलर लेवल पर प्योरीफाई करती है, यानी एक एक सेल को प्योरीफाई करती है। इन क्रिया से हम वातावरण में मौजूद शिव संजीवनी यानी पॉजिटिव लाइफ फोर्स एनर्जी से अपने ऑरा, बॉडी पार्ट्स को, ऑर्गन्स को और एक एक सेल को क्लीन करते हैं। इन क्रियास को करते हुए साथ साथ शिव को प्यार भी करना है, जिसे विराग कहते हैं। इससे हमारी बॉडी, माइंड एंड सोल तीनों से संबंधित सारी समस्याएं सुलझ जाती हैं। और पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारी इंट्रोडक्टरी वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो में हम सिखाएंगे कि अपनी इंद्रियों को शुद्ध कैसे करें। सबसे पहले हम अपने मुंह को, जिसमें हमारे होंठ, जीभ और गला आता है, जिससे हम बोलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, स्वाद लेते हैं, उसे शुद्ध करना बताएंगे। इस शिव क्रिया को स्टार्ट करने के लिए घर में किसी शांत जगह पर बैठ जाएं। जिस भी आसन में आप कंफर्टेबल हो उसमें बैठें। आप चेयर पर या बेड पर बैठकर भी ये क्रिया कर सकते हैं। अपनी कमर बिल्कुल स्ट्रेट रखें और गर्दन भी सीधी। दोनों आंखें बंद करें। सबसे पहले अपने स्थान को शुद्ध करें। कैसे करेंगे? महादेव के नाम का इत्र वहाँ छिड़कें, जैसे ओम श्री ओंकाराय नमो नमः, ओम श्री निरंकाराय नमो नमः, या जो भी आपके इष्ट देव हैं उनका छोटा सा मंत्र पाठ करके उस जगह को शुद्ध कर लें। अब अपने दाएं यानी राइट हैंड की उंगलियों को मिलाकर उनसे अपने मुंह यानी होठों पर धीरे धीरे टैपिंग करें, थपथपाएं। अभी हम इस वीडियो में ये कर आपको दिखाएंगे। अब बात करते हैं विराग की। तो टैपिंग यानी थपथपाते हुए आपको बोलना क्या है, आपको शिव से प्यार कैसे करना है। तो आपको बोलना है शिव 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 शिव, यानी शिव का नाम लेते जाना है। इसका जाप जरूर करें या अपने इष्ट देव का नाम का जाप करें। ध्यान रखें कि ये जाप बहुत ज़रूरी है, इसके बिना शुद्धि नहीं होती है। वीडियो के लास्ट में हम आपको इस क्रिया को करने के लाभ यानी बेनिफिट्स बताएंगे। तो देखिए इस सिंपल और इफ़ेक्टिव शिव क्रिया को। शिव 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 शिव
शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव शिव Shiv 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 शिव। तो देखा कितनी सिंपल है ये शिव क्रिया। इस क्रिया से हमारी पहली इंद्री मुंह की शुद्धि होगी, हमारी वाणी मधुर होगी, कड़वाहट खत्म होगी, हमारे बोल मीठे होंगे। अगर हमारे होठों में या जीभ पर या मुंह में कोई भी प्रॉब्लम है वह जल्द ही आश्चर्यजनक रूप से ठीक होने लगेंगी। हमारे जीभ पर सरस्वती का वास होगा, हमारे मुंह से हमेशा शुभ ही निकलेगा। इस क्रिया को कम से कम 5 मिनट ज़रूर करें। अगर मुंह में कोई प्रॉब्लम है तो ज़्यादा देर तक करें। शुरू में आप 2-3 मिनट में थकान महसूस कर सकते हैं, लेकिन डेली प्रैक्टिस से धीरे धीरे आप आराम से इसे 15-20 मिनट या आधा घंटा या 1 घंटे तक भी कर सकेंगे। सबसे बड़ी बात, जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा नशा आपको प्रभु के नाम का आने लगेगा। आप बाकी के सारे नशे भूल जाएंगे। अगली वीडियो में हम शिव क्रिया से अपनी दूसरी इंद्री आँखों की शुद्धि करेंगे। आप जल्दी से हमारे चैनल ओम शिववाणी को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को अपने फैमिली, फ्रेंड्स और सभी ग्रुप्स में शेयर ज़रूर कीजिए। गॉड लव्स अस, गॉड ब्लेस अस। ओम नमः शिवाय।